नमस्कार दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे खर्राटे लेना को इंग्लिश में क्या कहते हैं। खर्राटे लेना को हम इंग्लिश में कहते हैं दोस्तों स्नोर। स्नोर जिसकी स्पेलिंग होती है SNORE। SNORE। आइए दोस्तों, अब हम इसे कुछ सेंटेंसेस की सहायता से और अच्छे से समझ लेते हैं। ऊपर के बाथरूम से आती तेज खर्राटों से पता चल रहा था कि वह सो रहा है। Loud snores coming from the upstairs bathroom indicated he was asleep. क्या मरीज नींद के दौरान जोर से खर्राटे लेता है या उसकी सांसें या सांस रुक जाती हैं? Does the patient snore heavily or stop breathing during sleep? अपनी इंग्लिश को और बेहतर बनाने के लिए ऐसी अनेक वीडियो हमारे YouTube चैनल पर उपलब्ध हैं और आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए हमारे YouTube चैनल A to Z वर्ड मीनिंग को सब्सक्राइब करके घंटी के आइकन को ज़रूर दबाएं। और अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों।